एक दिन अमीर पाकिस्तानी महिला अपने तगड़े डॉगी के साथ पार्क में आई। उसने जब दुबले-पतले इंडियन डॉगी को देखा, तो जोर-जोर से हंसने लगी। ये देखकर इंडियन डॉगी की मालकिन को बहुत शर्म आई और गुस्से में वो अपने डॉगी को लेकर घर लौट गई। घर पहुंचते ही उसने डॉगी को प्रोटीन शेक, अंडे और कड़ी ट्रेनिंग दी। कुछ हफ्तों में इंडियन डॉगी मसल्स वाला जबरदस्त डॉगी बन गया। फिर उसने पाकिस्तानी डॉगी को बॉक्सिंग रिंग में चुनौती दी। मुकाबला शुरू हुआ, कभी एक मारे, कभी दूसरा। लड़ाई इतनी तगड़ी थी कि मैच ड्रॉ हो गया। अब फैसला जनता करेगी। इंडियन डॉगी को जिताना है, तो लाइक और सब्सक्राइब करो।